बाद एक वीडियो जैसे रिकॉर्ड कैसे करें। उसके लिए सिंपली आपको कुछ नहीं करना है। एक ऐप आता है जो आपको एंड्रॉयड ऐप है, प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा, जिसे ईको नाम है। ये ईको से बड़ी ही आसानी से आप कोडिंग तक कर सकते हैं। पहले सेटिंग के बारे में जान लेते हैं। सेटिंग पर आइएगा, यहाँ और सेटिंग होता है। यहाँ इको डिले होता है ना, यहाँ 2 सेकेंड 0.2 सेकेंड कर दीजिएगा। उसके बाद इको इफेक्ट होने रहने दीजिएगा। इको वॉल्यूम यहाँ आइएगा, यहाँ 20% कर दीजिएगा, 20%, और ये सब ठीक ऐसे ही रहने दीजिएगा। और आप को बड़े ही आसानी से आप मिल जाएगा। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, शेयर करें इस वीडियो को। एक रिकॉर्ड करके दिखा देता हूँ, जैसे कि आपको भरोसा हो जाएगा। इसके रिकॉर्ड करने के लिए इसे ये जो रिकॉर्ड वाला वर्क का मैक दिख रहा है, इसे वहाँ प्रेस करके रखना पड़ता है। छोड़िएगा तो नहीं होगा रिकॉर्ड। देखिए, जैसे प्रेस किए हुए हैं, करना पड़ेगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सपोर्ट करो। थैंक्स। जैसे कि आवाज़ आप सुन सकते हैं। जैसे कि आप आवाज़ देख सकते हैं, कितना बेस्ट आवाज़ आ रहा है। आपको सिंपली प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। जैसे कि इसे देखिए, पहले मैं डाउनलोड करके रखा हूँ तो मेरे में है ये इको। देखिए, यहाँ से इको पाइए। ये ऐप आपको मिल जाएगा 300 के अप्रोक्स में आएगा। इसका रेटिंग भी बढ़िया है, 300 के अप्रोक्स में आता है ये ऐप। थैंक यू।